www.attableek.com, the reviver of Iman. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. بزرگوار بھائیو، قرآن کریم ہدایت کی درخواست سے شروع ہوا، اهدنا الصراط المستقيم، پھر اس کے بعد جواب آیا الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین. پرہیزگار بننا ہو، اللہ کا نیک بندہ بننا ہو تو قرآن کی رہنمائی پر عمل کرو تو نیک بندے بن جاؤ گے، پرہیزگار بندے بن جاؤ گے. پھر پرہیزگار بندوں کے، نیک بندوں کے اوصاف بیان ہوئے ہیں، پھر اس کے مقابلے میں جو اللہ کو نہیں مانتے ان کا تذکرہ ہے، پھر بیچ کے بیچولیوں کا ذکر ہے، منافقوں کا. اس کے بعد اسلام کے جو بنیادی عقیدے ہیں، تین عقیدے ہیں، اور مکی صورتوں میں تو یہی ریپیٹ کیے گئے ہیں، بار بار یہی تین عقیدے سمجھائے ہیں. مدنی صورتوں میں بھی ان کا بکثرت ذکر ہے. تو وہ تین عقیدے شروع ہوئے ہیں، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم، توحید کا بیان شروع ہوا، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا، رسالت کا بیان شروع ہوا. اس کے بعد پھر آخرت کا بیان شروع ہوا ہے، كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا. ہم اللہ کے فضل و کرم سے یہ سب عقیدے مانتے ہیں، توحید بھی مانتے ہیں. اگر اللہ کو، ایک اللہ کو نہ مانتے تو ایک اللہ کی عبادت کے لیے کیوں اکٹھا ہوتے؟ رسالت کو بھی مانتے ہیں، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ بگوش ہیں. حلقہ بگوش لفظ تو سنا ہوگا، جب غلام باندیوں کا زمانہ تھا تو غلام کے کان میں ایک رنگ ڈال کر اس کا نام، آقا کا نام لکھتے کہ یہ پکا پلا آقا کا غلام ہے. یہ جب سلیوری تھی، غلام باندیوں کا زمانہ تھا، جیسے آج کل بھی دھوبی اپنے کپڑوں پر اپنا نشان لگاتا ہے، بکریاں بہت ہوں تو اس کے کانوں پر نشان لگاتے ہیں، اونٹ بہت ہوں تو ان کے اوپر بھی نشان لگاتے ہیں، جو غلاموں پر بھی نشان لگاتے تھے، اور کان میں ایک رنگ پہناتے تھے اور اس پر ایک کڑا لٹکاتے تھے، اس پر آقا کا نام لکھا ہوا ہوتا تھا. اس کو کہتے ہیں حلقہ بگوش، یعنی آقا کا وہ حلقہ اس کے کان میں ہے. تو ہم نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حلقہ بگوش ہیں، تو توحید کو بھی ہم قائل ہیں، رسالت کو بھی ہم مانتے ہیں، اور آخرت کو بھی الحمدللہ مانتے ہیں. لیکن ماننا دو طرح کا ہوتا ہے، ایک گجراتی کہتے ہیں اوپر سلی، اوپر سلا ماننا ہوتا ہے، اوپر سلا ماننے سے کام نہیں چلتا. دل کی تھاک سے، گہرائی سے مانے آدمی تو پھر اس پر پھل آتا ہے، نتیجہ نکلتا ہے، اور اگر صرف اوپری اوپری قلب سے، اوپری اوپری دل سے مانے گا تو نتیجہ نہیں نکلے. دیکھو آج مسلمان 50% کہہ لو، اور ذائی چاہو تو بڑھا لو، مسلمان ہیں، نماز نہیں پڑھتے، داڑھی نہیں رکھتے، اور بہت سے روزہ بھی نہیں رکھتے، تو مسلمان نہیں ہے، وہ ہے لیکن انہوں نے اوپری اوپری ایمان ہے ان کا، اور جو اوپری اوپری ایمان ہوتا ہے تو وہ مستمر نہیں ہوتا ہے، نتیجہ کچھ نہیں نکلتا. دل کی تھاہ میں ایمان بیٹھ جائے تب نتیجے نکلتے. مسلمانوں ہی میں آپ کو ایسے مسلمان ملیں گے، یہ خبروں پر جاتے ہیں، طواف کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، مرادیں مانگتے ہیں، نیازیں بھرتے ہیں، تو مسلمان نہیں ہیں، مسلمان
मगर ऊपरी ऊपरी दिल से मुसलमान हैं, इसलिए अल्लाह को छोड़कर गैर अल्लाह की चौखट पर जब्बा साई करते हैं, माथा रगड़ते हैं। जब्बा माने माथा, साई दिन रगड़ना, माथा वहां जाकर रगड़ते हैं। मोमिन अपना माथा सिर्फ अल्लाह के सामने टेकता है, उसके अलावा किसी के सामने नहीं। माथा किसी के सामने टेकना तो हराम है, चाहे सजदा तहिया हो, सलामी का सजदा हो। बरेलियों के यहाँ सजदे तहिया पीर को करते हैं, हराम है। झुकना रुकू, रुकू भी हराम जैसा है। और ये जो दस्तबोशी करते हैं, ये भी हमारे अकाबिर ने उसको पसंद नहीं किया, क्योंकि ये दस्तबोशी आगे कदम बोशी तक पहुंचाएगी, और कदम बोशी सजदे तहिया तक पहुंचाएगी, तो शुरू से राड़ काट दो। इसलिए अपने अकाबिर ने दस्तबोशी यानी मुसाफे के वक्त झुक करके हाथों पर मुंह रखना, चुमता उमता तो कोई नहीं, वो हाथों पर मुंह रखते हैं, उसका नाम है दस्तबोशी। इसको भी अपने अकाबिर ने पसंद नहीं किया, बल्कि कयाम ताजीमी को भी अपने अकाबिर ने पसंद नहीं किया। कोई बड़ा आदमी आए मजलिस में तो उसको रास्ता देने के लिए रास्ते में जो बैठे वो खड़े हो जाएं, नो प्रॉब्लम। लेकिन सारी मजलिस खड़ी हो गई, हजरत आए, ये कयाम ताजीम है। एक आदमी खड़ा हुआ है जगह देने के लिए, ये कयाम ताजीम नहीं, ये तो जायज है। लेकिन जब मजलिस में बादशाह सलामत आते थे पुराने जमाने में, तो सारी मजलिस खड़ी हो जाती थी। आज भी कोर्ट में चले जाओ, जब जज आया तो सारे खड़े हो जाएंगे। अब जब तक जज कुर्सी पर बैठा रहेगा कोई बैठेगा नहीं। ये कयाम ताजीमी है, ये अपने अकाबिर ने पसंद नहीं किया, क्योंकि एक सिलसिला है, सीरीज है। यहां से आगे बढ़े तो यहां पहुंचे, वहां से आगे बढ़े तो यहां पहुंचे, वहां से आगे बढ़े तो सजदा करने लगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम मोमिन हैं, और हमारे दिलों की थाह में ईमान है। जब भी हम मस्जिद में आए हैं, जिनकी थाह में ईमान नहीं है, ऊपरी ऊपरी ईमान है, वो भटक रहे हैं, आज जुमा को भी नहीं आएंगे। इसलिए जो मजमून अल्लाह पाक ने इस आयत में बयान किया है वो काफिरों से मुताल्लिक है, या कमजोर मोमिनों से मुताल्लिक है, हमारे हमसे मुताल्लिक नहीं। लेकिन दूसरों से मुताल्लिक जो मजमून है वो भी अगर हम समझ लें तो क्या हर्ज है। तो अल्लाह ताला पूछते हैं, कैफ तकफुरून बिल्लाह, तुम अल्लाह का इनकार कैसे करते हो। तुम नथिंग थे, अल्लाह ने तुम्हें थिंग बनाया, कुंतुम अमवातन फाहियाकुम, ये हो चुका है पहली जिंदगी में, ये हमारी दूसरी जिंदगी है, पहली जिंदगी में ये हो चुका है। तुम नथिंग थे, अमवात थे, अल्लाह ने तुम्हें थिंग बनाया। ये पहली जिंदगी कब गुजरी है, हदीसों में इसकी तफसील है, और कुरान में भी इशारा है एक जगह पर सूरह आराफ में, कि आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने पैदा किया तो उनकी पीठ से उनकी सुलभी औलाद निकली, फिर सुलभी औलाद की पीठ से उनकी सुलभी औलाद निकली, फिर उसी तरह से कयामत तक इंसान जिस तरह से वजूद में आ रहे हैं, इसी तरतीब से निकले हैं सब। ऐसा नहीं है कि कोठी का दहाना खोल दिया तो धड़ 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 गेहूं गिरे, ऐसा नहीं हुआ था। आदम अलैहिस्सलाम की पीठ पर अल्लाह ने अपनी कुदरत का हाथ फेरा तो धड़ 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 इंसान निकल आए, ऐसा नहीं हुआ था। बल्कि कुरान करीम में है, वैज अखज रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम, ये जो इस दुनिया में जिस तरह से पैदा हुए हैं इसी तरतीब से सब पैदा हो चुके हैं। फिर अल्लाह ने कलास ली, सबको अपना जलवा दिखाया, अपनी पहचान करवाई, तजल्ली फरमाई, सब ने अल्लाह को पहचान लिया। फिर एग्जाम लिया और वन क्वेश्चन दिया, अलस्तु बिरब्बिकुम, बताओ मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूं, तो सबने 100 नंबर का पर्चा लिखा। आलू बला, आप परवरदिगार नहीं तो और कौन है।
اتنا مضمون تو آپ حضرات نے سنا ہے، پھر اس کے بعد میں کیا ہوا؟ گیہوں پھر کوٹھی میں ڈال دیے، اٹھا کر دے پھر کوٹھی میں ڈال دیے، جو پیٹھوں سے ضروریت نکلی تھی پھر ریٹرن، ایسا نہیں کیا تھا. بخاری شریف کی حدیث ہے، الارواح جنود مجند، روحوں کے گروپ بنا کر، ریجیمنٹ بنا کر، جیسے فوج میں پلٹنیں ہوتی ہیں ایسی پلٹنیں بنا کر ساری روحیں عالم ارواح میں رکھ دی. تو اب یہ زندگی ہے، یہ پہلی زندگی. اس تمام انسان یہاں آنے سے پہلے عالم ارواح میں ہیں. کئی فتق فرون باللہ وکنتم امواتن فاحیاکم، تم نتھنگ تھے، تمہیں اللہ نے تھنگ بنایا. پھر اس کے بعد میں یہ دنیا آئی ہماری. ہماری اس دنیا میں بھی ہم مردہ تھے، نتھنگ تھے. یہاں اس دنیا میں ہماری باڈی کو زندہ کیا اللہ نے، اور زندہ کیا ہے 50-60 سال تک. ثم یمیتکم، پھر یہاں نتھنگ ہو جانا ہے. لیکن نتھنگ ہونا ہے باڈی کو، روح تو جو پہلے جیون میں پیدا ہوئی ہے عالم ارواح میں ہے، اور وہاں سے ماں کے پیٹ میں باڈی میں آئی ہے اور باڈی زندہ ہوئی ہے. یہ باڈی سے روح نکل کر تو پاس آوے، گزری گیا، اور یہ باڈی، یہ لاش، نتھنگ، لاش ہے. تو نتھنگ ہونا ہے باڈی کو، زندہ بھی ہوئی باڈی اور نتھنگ بھی ہوئی باڈی، اور روح جو عالم ارواح سے بدن میں، ماں کے پیٹ میں آئی، وہ بدن سے نکل کر پھر کہاں گئی؟ عالم برزخ میں گئی. عالم برزخ کہاں ہے معلوم نہیں کہاں ہے. اتنا ہمیں معلوم ہے کہ عالم برزخ ہماری اس دنیا کا سپلیمنٹری زمینہ ہے. مر کر بھی آدمی اس دنیا سے نکلتا نہیں، مر کر پہ بھی آدمی اس دنیا ہی میں رہتا ہے، برزخ میں پہنچ جاتا ہے. اور برزخ کے معنی ہے آڑ، پارٹیشن. اس دنیا اور دوسری دنیا کے درمیان میں ایک پارٹیشن ہے، آڑ ہے، برزخ ہے. روحیں ساری وہاں پہنچ جاتی ہیں. لوگوں میں ایک غلط فہمی ہے کہ نیکوں کی روحیں علیین میں پہنچ جاتی ہیں اور بروں کی روحیں سجین میں پہنچ جاتی ہیں. علیین کہاں ہے؟ کہ آسمانوں کے اوپر ہے. سجین کہاں ہے؟ کہ سات زمینوں کے نیچے ہے. یہ سب ایسے ہی بات ہے. قرآن کریم میں ہے، ان کتاب الابرار لفی علیین، نیک لوگوں کا رجسٹر علیین میں ہے. علیون اور علیین، یہ جمع ہے، پلورل ہے، اور اس کا مفرد ہے علیون، معنی بالا، اور بالا سے مراد ہے جنت. نیک لوگوں کا رجسٹر جنت میں ہوگا. اور سجین اور سجنن مترادف ہیں، اس کے معنی قید خانہ، جیل خانہ. دوزخ کے لیے حسیر بھی لفظ آیا ہے، تو جو دوزخی دوزخ میں گئے تو ان کا رجسٹر بھی وہی ہے. جیسے کتب خانے کا رجسٹر کتب خانے میں ہوتا ہے، بڑا پیلس ہے، وہاں جو لوگ وزٹ کے لیے آتے ہیں وہ آ کر اپنا سگنیچر مارتے ہیں، تو ان کا رجسٹر بھی وہیں رکھا ہوتا ہے. تو اسی طریقے پر جنتیوں کا ایک جنرل رجسٹر جنت میں ہے، جس میں ہر جنتی کا نام، کام، ڈیٹیل سب لکھی ہوئی. اور اس کو جا کر پڑھیں گے، جیسے پیلس میں رجسٹر ہوتا ہے، اس کو دیکھتے ہیں کس میں سے کون کون آئے. ایسے لوگ پڑھیں گے، خود بھی پڑھے گا اور دوسرے بندے بھی پڑھیں گے، اور خوش ہوں گے، ہمارا نام اعمال بہت شاندار. اسی طرح سے جہنمیوں کا رجسٹر، یہ بھی جہنم میں ہے، وہاں ان کا نام، کام، سب باتیں لکھی ہوئی ہیں، کس بنیاد پر ان کو جہنم میں ڈالا گیا ہے. ان آیتوں کا تو یہ مطلب ہے،
और ये जो कहते हैं कि इल्लियून एक जगह है जहां नेकों की रूहें जाती हैं और सिज्जीन एक जगह है जहां हूरों की रूहें जाती हैं, बस ये ऐसे ही चली हुई बात। और फिर कहा इल्लियून कहीं आसमान से ऊपर है, सिज्जीन जमीन से नीचे है, अरे सब रूहें बरज़ख में पहुंचती। फिर कयामत के दिन जब दोबारा बॉडी जमीन में से निकलेगी घास की तरह, दरख्तों की तरह, तो ये रूहें जो चली गई हैं बरज़ख में, वो वहां से माद रेवस आएंगी। लफ्ज माद के माने रेवस, वो वहां से रेवस आएंगी और रेवस आकर के हर रूह अपनी बॉडी में दाखिल हो जाएगी। ये जो इस वक्त हमारी बॉडी है पांच हाथ की, यही मिट्टी और यही हवा और यही आग और यही पानी, इसी से रिकॉन्स्ट्रक्शन होगा और सात हाथ का बॉडी बनेगी। इस वक्त हमारी बॉडी में कितनी मिट्टी है जानते हो? 500 ग्राम। ये जो लोग मुर्दों को जलाते हैं तो एक टब में मुर्दे को रखकर कपड़े निकाल देते हैं, ढकना बंद करके बटन दबाया, एक मिनट के बाद अंदर कुछ नहीं है, 500 ग्राम मिट्टी है, गुर्शे से जमा करके दे देते हैं, ले जाओ। तो हमारी इस बाडी में पांच फीट की जो बाडी है, जो मिट्टी 500 ग्राम है, इसी 500 ग्राम से जब पांच हाथ की बदन बन सकता है तो इसी 500 ग्राम से सात हाथ का भी नहीं बन सकता? अल्लाह की कुदरत में सब कुछ है। तो हमारे यही जिस्म, यही अज्जा, इसमें कोई नया जुज शामिल नहीं होगा और इसका कोई जुज गायब नहीं होगा। नाखून काट के हम फेंकते हैं वो भी आएंगे, बाल काट के हम फेंकते हैं वो भी आएंगे, खत बच्चे की खतना करके जो चमड़ी फेंकते हैं वो भी आएगी। इसी जिस्म के सारे अज्जा से दोबारा बॉडी बनेगी और जब बॉडियां बनकर तैयार हो गई तो रूहें रेवस आएंगी और आकर अपने बॉडियों में दाखिल हो गई तो नई जिंदगी शुरू होगी। ये तीसरी जिंदगी हुई। पहली जिंदगी आलम अरवाह की, जब आदम अलैहिस्सलाम की पीठ से निकाले गए और अहद अलस्त अल्लाह ने अपने रुबूबियत का इकरार लिया। ये इकरार खामखा नहीं लिया था, पहले वजूद में लाकर क्लास ली थी, तजल्ली फरमाई थी, तमाम बंदों को अपनी मारिफत तामा करवाई थी, फिर इम्तिहान लिया था। फिर वहां से इस यहां आए, यहां आए वही नॉलेज लेकर आए, वही मारिफत लेकर आए, कुल्लो मौलूद यूलद अलल फितरा। नेचर, वो नेचर वो है जो उसके नेचर में जो बात डाली वही लेकर आया। जब ये बात हदीस पढ़ाते हैं तो हमारे तालिब इलम एक एतराज करते हैं कि उस पहले जीवन में आलम अरवाह में जो अल्लाह ने हमें तजल्ली फरमाई थी, अपनी मारिफत करवाई थी और हमसे इकरार लिया था, हमें तो कुछ याद नहीं। कोई किसी को याद है? किसी को कुछ याद नहीं। तो हम कैसे मान लें कि ये सब हुआ है? तो हम उनको एक जवाब देते हैं कि ये मौलाना साहब बैठे 60 साल के, इन्होंने 20 साल की उम्र तक दारुल देवबंद में पढ़ा था, 8 साल पढ़ा था, हर साल फला किताबें सब पढ़ा था। अब 60 साल में इनसे पूछो कि हजरत आप दारुल देवबंद में पढ़ते थे तो किस साल किस किताब को किस दिन में किस उस्ताद से क्या पढ़ा, कोई नहीं बता सकता। लेकिन वो जो 8 साल पढ़ा था उसकी जो एबिलिटी पैदा हुई, वो एबिलिटी आज भी है। 60 साल की उम्र में वो एबिलिटी है। उस एबिलिटी के होने का मतलब यह कि पढ़ा था। देखो ये दूसरा बंदा है, उसमें वो एबिलिटी नहीं है, क्योंकि उसने दारुल देवबंद में नहीं पढ़ा और इस बंदे ने पढ़ा है, अगरचे डिटेल सब भूल गया लेकिन निचोड़ और खुलासा मौजूद है। इसी तरीके से हर बंदे के नेचर में अल्लाह की मारिफत है, हर एक अल्लाह को जानता है, पहचानता है, मानते भी हैं। हिंदू कहते हैं ईश्वर, परमेश्वर, भगवान, वो अल्लाह ही को तो कहते हैं। ये ईसाई कहते हैं फादर, वो फादर अल्लाह ही को तो कहते हैं। जूश तो पक्के हैं तौहीद में, और दूसरे ये हिंदू जो बुद्धिस्ट है सब हैं,
और ये जो कम्युनिस्ट हैं वो कहते हैं कि कोई माइंड नहीं है इस दुनिया के पीछे, ऑटोमेटिकली दुनिया चल रही है। वो भी जब मुसीबत में फंसते हैं तो उनको भी वो माइंड नहीं याद आता है। तो नेचर में जो अल्लाह की मारिफत है, इसीलिए इमाम आजम ने एक मसला बयान किया है, जमाने फतरत, एक नबी की तालीमत खत्म, दूसरे नबी अभी आए नहीं, बीच के जमाना जो है जमाने फतरत है, ये शवाहिक जिबाल पर रहने वाले, पहाड़ों की चोटियों पर रहने वाले, वहां कहीं कोई आवाज नहीं पहुंची, कोई इंसान नहीं पहुंचा, उनसे कयामत के दिन हिसाब किताब किस तरह होगा? नाजी होंगे, नारी होंगे। इमाम आजम ने कहा तौहीद का मसला देखा जाएगा, अगर तौहीद एक खुदा को वो मानते हैं तो नाजी होंगे, और अगर ऐरे गैरे नत्थु खैरे पत्थरों को पूछते रहे, दरख्तों को पूछते रहे, तो दरख्तों का खुदा होना उसके समझ में आ गया, और नेचर में जिस खुदा की मारिफत थी वो समझ में नहीं आया, वो जहन्नम में जाएंगे। आगे जो मसाइल हैं, रिसालत, फिर रसूल के जरिए से जो अल्लाह ने अहकाम दिए हैं करने के न करने के, इसका मुतालबा उनसे नहीं होगा। ये इमाम आजम रहमहुल्ला से मरवी है कि फतरत के जमाने के जो लोग हैं और शवाहिक जबाल पहाड़ों की चोटियों पर रहने वाले जो लोग हैं, दूसरे लोगों के साथ वो जिंदगी भर मिले ही नहीं, वो आखिरत में नजात पाएंगे या दोजख में जाएंगे? अगर वो एक अल्लाह को मानते रहे हैं तो नजात पाएंगे, और अगर अल्लाह के अलावा की पूजा करते रहे तो दोजख में जाएंगे। बस एक पॉइंट पर उनके मदार है सारा का सारा। ये इस पॉइंट पर क्यों मदार है? ये नेचर में है ये पॉइंट। तो वो इस तैदाद जो पिछले दौर में जो सबक पढ़ा है, वो सबक की इस तैदाद लेकर आता है। तो हम तालिब इलम को यही समझाते हैं कि देखो भाई, ये मौलाना साहब 60 साल के हो गए, ये आलिम है। कैसे आलिम है? कि इन्होंने 20 साल तक उन्होंने दारुल देवबंद में पढ़ा है। वो पढ़ा हुआ तो कुछ याद नहीं, मगर इस्तेदाद है, वही इस्तेदाद है। और ये दूसरे मौलाना भाई हैं, इन्होंने पढ़ा नहीं है, इनके अंदर वो इस्तेदाद नहीं है। तो हर इंसान अपनी फितरत में, अपने नेचर में अल्लाह की मारिफत लेकर आता है। कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा। फिर क्या होता है? फिर जिन हाथों में वो पलता बढ़ता है उनका असर कबूल कर लेता है। माँ बाप अगर माहौल यहूदियों का है तो यहूदी हो जाएगा। मुझे वक्त बता दो कितना है? एक 15-18 तक, अल्हम्दुलिल्लाह। जिन हाथों में पलता बढ़ता है उसके असर आता जाता है। कैसे? ऐसे जब इंसान बच्चा दुनिया में आता है तो उसका डिजिटल खाली होता है, कोई वर्ड है ही नहीं, तो बच्चा क्या बोले? बच्चा बोलता नहीं है। क्यों नहीं बोलता? उसके दिमाग में कोई लफ्ज ही नहीं, वो तो डिजिटल खाली लेकर आया। इसलिए अल्लाह ने जुबान के नीचे जो पट्टे हैं उन पट्टों को अभी उल्लू के पट्टे रखा है। जुबान उठती नहीं, क्योंकि उसके साथ डिजिटल में तो कुछ है ही नहीं, क्या बोलेगा? फिर जिन माहौल में रहता है वो जो जुबान बोलते हैं तो डिजिटल उन वर्ड को कैच करता है, वो कभी उल्लू लेता है, और जब उसकी एक मिकदार काफी जमा हो जाती है डिजिटल में, तब ये जो पट्टे हैं जुबान के नीचे वो सख्त होते हैं और जुबान उठती है और आहिस्ता आहिस्ता बोलना शुरू करता है। तो फरमाया कि हर बच्चा अपने नेचर पर पैदा होता है, फिर माहौल से मुतासिर होता है, और जैसा माहौल हो उसी माहौल के मुताबिक वो मजहब कबूल कर लेता है। कोई बच्चा हिंदू, ईसाई, यहूदी नहीं पैदा होते, सब मुसलमान पैदा होते हैं, अल्लाह की मारिफत लेकर आते हैं, बाद में माहौल के असरात पड़ते हैं। बहरहाल ये तीन जिंदगियां हैं। कैफ तकफुरून बिल्लाह, ये काफिरों से कहा गया, हमसे नहीं, हम तो अल्हम्दुलिल्लाह मानते हैं। कैफ तकफुरून बिल्लाह, तुम अल्लाह का इनकार कैसे करते हो? वकुंतुम अमवातन, तुम नथिंग थे, फाहियाकुम,
फिर तुम्हें जिंदा किया, उस आलम में भी जिंदा किया और इस आलम में भी। उस आलम को तो लोग जानते ही नहीं, तो अब इस आलम को ही लो। कुंतुम अमवातन, इस आलम में तुम नथिंग थे, फिर तुम्हें अल्लाह ने इस आलम में जिंदा किया, फाहिया। फिर एक वक्त के बाद में फिर इस आलम में नथिंग हो जाओगे तुम, मैं उम्मीद हूं। लेकिन फिर तीसरी दूसरी मरतबा फिर इसी आलम में थिंग बनोगे। इधर की दुनिया को छोड़ो, इधर की दुनिया को छोड़ो, इसी दुनिया का चना फोड़ो कि इस दुनिया में तुम नथिंग थे, तुम्हें थिंग बनाया। फिर एक वक्त के बाद तुम्हें इस दुनिया में नथिंग करते हैं, फिर एक वक्त के बाद इसी दुनिया में तुम्हें थिंग बनेंगे। फिर थिंग बन करके कहां जाओगे? सुमाइले हेतु जाऊन, फिर सबको रिटर्न होना है अल्लाह की तरफ। बस अल्लाह के पास गए, बस अब ताह अबद हमेशा रहना है, अब फिर नथिंग नहीं होना। ये एक आयत करीमा है जो आज पढ़ी जाएगी इंशाअल्लाह, अगर रमजान शुरू हुआ तो इंशाअल्लाह आज वो पढ़ी जाएगी। इस आयत में इस दुनिया की लाइफ को अल्लाह ने बयान किया है कि इस दुनिया में तुम मुर्दे थे, नथिंग थे, फाहिया कुम तुम्हें जिंदा किया, बॉडी को जिंदा किया, रूह तो ऊपर से आई है। फिर इसी दुनिया में तुम नथिंग हो जाओ, सुम मयूमी तुकुम, रूह गई और बॉडी नथिंग, फिर बॉडी निकली और फिर रूह है रिटर्न आई, सुम माहिया कुम फिर नई जिंदगी मिली। तो जो अल्लाह ऐसा है कि जो इस दुनिया में तुम्हारे साथ ये मामला कर रहा है, तुम उस अल्लाह का कैसे इनकार करते हो? वो रब्बुल आलमीन है, वो सिर्फ इंसानों का रब नहीं है, सारी कायनात का रब है। रब परवरदिगार तर्जमा हम पढ़ते हैं सुनते हैं, मगर रब का मफहूम बहुत कम जानते हैं। इमाम राघिब रहमहुल्ला ने मुफरदात में वो कुरान के अल्फाज के मानी बयान करते हैं, तो उन्होंने बयान किया है कि रब वो हस्ती है जिसमें तीन बातें जमा हो, वो रब है। जिसमें तीनों बातें नहीं है वो रब नहीं हो सकता। मजाजन कह लो रब्बुल माल रब्बतुल बैत तो मजाज है, लेकिन हकीकतन रब वही है जिसमें तीन बातें। पहली बात यह है कि वो किसी चीज को नेस्त से हस्त करे, कत में अदम से पर्दे वजूद पर लाए, नथिंग को थिंग बनाए, एक चीज नहीं थी उसको वजूद बख्शा। रब के लिए ये पहली चीज जरूरी है, लिहाजा रब अल्लाह के अलावा, खालिक के अलावा रब कोई नहीं हो सकता। दूसरी चीज, जो नई मखलूक वजूद में आई उसके बका का सामान करे, ताकि वो वजूद में आकर आनंद फानंद खत्म न हो जाए। बिजली कौनती है खत्म, ऐसा न हो जाए, बल्कि जो मखलूक वजूद में आ गई वो बाकी रहे। अल्लाह ने हर मखलूक को मिसाल लो, उनको छोड़ो इंसान को लो। इंसान दुनिया में जाहिर होने से पहले पैदा लफ्ज है, ये फारसी लफ्ज है, पैदा के माने हैं जाहिर होने वाला। वजूद में नथिंग से थिंग नहीं बना, उसे चार महीने पहले मां के पेट में नथिंग से थिंग बन गया। अब इंसान को वो बाकी रहने के लिए हवा चाहिए, सांस लेना है, खाना पानी चाहिए, खाए पिए बगैर कैसे ग्रो होगा, तरक्की का बढ़ेगा कैसे? अल्लाह ने मां के पेट में चार महीने तक तीनों चीजों का इंतजाम किया, तीन पर्दे फाड़ कर हवा पहुंचती और बच्चा सांस लेता है। मां के सांस के ताबे नहीं बच्चा, माँ तो मर भी जाती है और बच्चा पेट में जिंदा रहता है। मसला है कि जानवर जबा किया, पेट चीरा, बच्चा जिंदा निकला या मरा हुआ निकला, खा सकते हैं नहीं खा सकते हैं, यही माँ का इख्तिलाफ है। मालूम हुआ कि बच्चा जिंदा हो सकता है, पेट फाड़ने तक जिंदा रह सकता है, वो माँ के सांस के ताबे नहीं है, वो मुस्तकिल सांस लेता है। और उस वहां हवा पहुंचती है पेट का पर्दा, पेट के आगे बच्चादानी का पर्दा, बच्चादानी से आगे मशीमा का पर्दा है। मशीमा वो गोला है जिसमें बच्चा पलता बढ़ता है, उस गोले से आगे, उस गोले में गंदा पानी है,
उस गंदे पानी में से हवा पास होकर बच्चे का नाक में से सांस लेता है और ये गंदा पानी नाक में नहीं जाता। अजीब खुदा की रूप। कोई कहते ये पर्दे फाड़कर हवा कैसे पहुंचती है। एक मिसाल लो, आप ये कमरा बनाओ गिलास का शीशे का बिल्कुल टैंक, और अंदर मोबाइल लेकर बैठ जाओ घंटी बजेगी, तो जब वॉइस कांच को चीर कर अंदर पहुंच रही है तो विंड तीन पर्दे चीर कर क्यों नहीं पहुंच सकते। अब तजर्बा कर लो, उस कांच के अंदर भी वॉइस पहुंचती है, कांच को चीर कर पहुंचती है वॉइस, मोबाइल की घंटी बजे। बहरहाल तीन पर्दे पहुंचकर हवा पहुंचती है और ये सांस लेता है बच्चा, और खाने पीने का क्या इंतजाम किया। जब औरत को हमल ठहर जाता है तो हैज का खून बंद, कहते हैं बंद हो जाता है, बंद नहीं होता। हैज का खून तो हर महीने रेगुलर आता है, लेकिन पहले बच्चादानी में होकर बाहर निकलता था, बच्चादानी बंद हो गई तो पीछे रगों में रुक जाता है। रोड खाली होता है तो आप पैर दबाते रहते हैं, गाड़ी चलती रहती है, पर जाम लग रहा है दूर तक तो आप रुक जाते हैं। तो जब आगे जाम लग गया है तो खून पीछे रगों में रुक गया, आगे जाम लग रहा है तो कहां निकलेगा, उसको खून को मालूम है कि आगे मेरा निकलने का रास्ता बन रहा है, तो पहले से देखता है गाड़ी बहुत दूर तक लाइन है तो रुक जाता है, तो वो सारा खून रगों में रुक जाता है। फिर जब बच्चे में जान पड़ती है तो वो रगों में से बच्चादानी में खून टपकता है, अब आना शुरू हुआ। अब बच्चादानी का जो गोला है उसको अरबी में मशीमा कहते हैं, उर्दू में नाल कहते हैं, अंग्रेजी में मालूम नहीं क्या कहते हैं, उस वो गोला उस खून को चूसता है और चूस करके उसको रिफाइन करता है, और रिफाइन करके बारीक बारीक रगों के अंदर से गुजरता गुजरता नाप के रास्ते से बच्चे के पेट में पहुंचता है। यही खाना भी है, यही पीना भी है, इसमें दोनों कैफियत है, खाना भी है पानी भी है। आप कहेंगे दोनों कैसे जमा हो गए, अरे जमजम में दोनों जमा है। रिवायात में है कि जमजम को अगर आप प्यास बुझाने के लिए पिए तो प्यास बुझेगी, और अगर आप भूख मिटाने की भी नीयत कर रहे हैं तो भूख भी वही जमजम बुझाता है। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तीन दिन तक वही पानी पी कर रहे थे, और हजरत हाजरा के पास जब जमजम निकल आया वहां तक तो खजूरें छुहारे थे, फिर वो छुहारे भी खत्म हो गए होंगे तो वो इसी पानी पर जिंदा रही थी, गुजारा करती रही थी। तो जब जमजम के पानी में खाना और पानी दोनों कैफियत जमा है तो इस खून के अंदर ये दोनों कैफियत क्यों जमा नहीं है, दोनों कैफियत जमा, वही खाना भी है वही पीना भी है। फिर लेटरिन को कहा जाता है, चार महीने तक वो खाता पीता है तो लेटरिन भी करनी पड़ेगी, लेटरिन अंदर जमा रहती है 24 घंटे तो हम जमा रखते हैं, जब 24 घंटे हम जमा रखते हैं चार महीने अल्लाह जमा नहीं रख सकते। फिर जब बच्चा पैदा होता है तो उसको घुट्टी पिलाते हैं, यानी ऐसी दवा पिलाते हैं जिससे मुश्किल हो और पेट साफ हो, तो कड़ो काला काला पखाना करता है बच्चा। अभी माँ के छाती में दो नहरें जारी नहीं हुई, उससे पहले बच्चा पखाना कर रहा है, अभी पखाना कहाँ से आया, खाया पिया है जो भी तो है, वो खाया पिया क्या है, अल्लाह ने इंतजाम कर रखा है। फिर जब बच्चा बाहर नहाता है तो नाक काटते हैं, ये माँ के साथ जुड़ा हुआ नहीं, वो मशीमा के साथ जुड़ा हुआ। फिर थोड़ी देर के बाद फिर दर्द से होता है और ये मशीमा निकल आता और इसको दफन कर देता है, और कहते हैं फला जगह उसकी नाल गड़ी यानी दफन हुई यानी वहां पैदा हुआ। तो अल्लाह ताला ने ये सारा इंतजाम कर रखा है, अगर ये इंतजाम न करें तो बच्चा जो पेट में अदम से वजूद में आया आनंद फन खत्म हो जाएगा। तो रब होने के लिए दूसरी चीज जरूरी है कि जो भी मखलूक अदम से वजूद में लाया है रब, वो उसके बका का सामान करे।
پھر اس مخلوق کو سلولی بتدریج بڑھائے اور بڑھاتا بڑھاتا لاسٹ پوائنٹ تک لے جائے. ایک دم نے بچہ پیدا ہوا کھینچ کے لمبا کر دیا, ایسا نہیں ہو. 20 سال میں 5 فٹ کا ہو کے کھڑا ہو. اور دیکھو بھینس کے بچہ, رات میں بھینس بھی آئی, کس نے بچے کو نہلایا؟ اس کی ماں ہی نے چاپ لیا. اور وہ کھڑا ہو کر دوڑنے لگا. صبح جب ہم اٹھ کر گئے, اس کو گھاس دانا ڈالا تو بچہ بھی آگے چوگ رہا ہے اور دانت لے کر آتا ہے. بچہ گھاس کا بچہ دانت لے کر آتا ہے اور آتے ہی گھاس چوگنا شروع کر دیتا ہے. اللہ نے اس کا یہ انتظام کیا ہے. انسان کے بچے کے دانت 2 سال کے بعد آنے شروع ہوتے ہیں جب اس کا معدہ اس قابل ہوتا ہے. بہرحال یہ اللہ کا ایک نظام ہے, وہ ہر مخلوق جو وجود میں آتی ہے اسے تدریجن بڑھاتے ہیں اور آخر حد تک لے جاتے ہیں. قرآن کریم میں جگہ جگہ ہے کہ اللہ نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا. یہ دن آج کے نہیں, آج کے دن تو سورج وجود میں آیا اس کے بعد شروع ہوئے. یہ دن تو اللہ کے یہاں کے ہیں. اور قرآن کریم میں ہے کہ اللہ کے یہاں کا دن تمہارے دنوں سے 1000 سال کا ہے. اور ایک جگہ ہے کہ ایک آخری لاسٹ یوم جو ہے 50,000 ایئر کا ہے. بہرحال یہ اللہ کے یہاں کا دن ہے, یہاں کا نہیں. یہاں کا دن تو سورج وجود میں آیا, طلوع غروب شروع ہوا تھا, اب ڈے نائٹ شروع ہوا. یہ تو اس سے پہلے کا واقعہ. تو 6 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا. جب یہ آیت ہم پڑھاتے ہیں تو ہمارا طالب علم اعتراض کرتا ہے کہ اللہ کی قدرت تو کن فیکن ہے, ہو جا ہو گیا, 6 دن لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ تو ہم ان کو جواب دیتے ہیں کہ اللہ کی قدرت کن فیکن ہے بے شک, مگر وہ رب ہیں. اور رب کے لیے ضروری ہے کہ ہر مخلوق کو سلولی لے کر لاسٹ پوائنٹ تک لے جائیں. تو 6 ادوار میں اس لاسٹ پوائنٹ تک اس آسمان و زمین کو اللہ اور کائنات کو لائے ہیں. جیسے مرچی کا پودا 2 مہینے میں اتنا ہو جاتا ہے. جزاک اللہ. بہرحال اللہ تعالی نے یہ ایک مضمون اشارہ فرمایا ہے کہ تم اللہ کا کیسے انکار کر سکتے ہو؟ تم اس دنیا میں نتھنگ تھے, اب نتھنگ بنایا ہے, پھر تمہیں ہم اس نتھنگ کر دیں گے, پھر اسی دنیا میں ہم تمہیں تھنگ بنائیں گے, پھر اللہ کی طرف جانا ہے. میرے بھائیو, اللہ کی طرف جو جانا ہے اس کی تیاری کرنی. ہم تو سب کچھ مانتے ہیں اللہ کے فضل سے, مگر تیاری کی طرف سے غافل ہے. تیاری کرنی ہے اللہ کے یہاں جانے کے لیے. جب آدمی سفر میں نکلتا ہے تو 3 دن پہلے سے سامان تیار کرتا ہے, بیگم فلاسی رکھو, بیگم یہ کر لو, بیگم یہ کر لو, اور خود بھی کرتا ہے. تو سفر ہے آگے لمبا درپیش, اس کے لیے اللہ نے اس امت کے لیے سیزن رکھا. پچھلی امتوں کے لیے سیزن نہیں تھا. جیسے کاروباری لوگ ہوتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, بعض بعض بڑے شہروں میں ہفتے میں مہینے میں ٹینٹ لگتی, سیزن میلہ لگتا ہے. اس میلے میں دکان لگاتے ہیں تو خوب فائدہ ہوتا ہے. اللہ نے اس امت کے لیے یہ مہینہ جو اب شروع ہوگا یہ نیکیاں سمیٹنے کا سیزن بنایا ہے. اس سیزن میں دکان لگا کر جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہو میرے بھائیو اٹھا لو. اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا www.attableek.com the reviver of